एक प्लेन की हवा में उड़ते हुए छत गायब हो गई। तो ये बात है 28 अप्रैल 1988 की। बोइंग 737 ने हीलो से होनोलुलु, जो कि हवाई में एक जगह है, उसके लिए टेक ऑफ किया। ये एक 19 साल पुराना प्लेन था और जैसे ही ये 24,000 फीट की हाइट पे पहुंचा, मेंटेनेंस एरर की वजह से एक सडन एक्सप्लोसिव डीकंप्रेशन हुआ, जिसकी वजह से उस प्लेन की छत उड़ गई और इस इंसिडेंट के होते ही एक फीमेल क्रू मेंबर प्लेन से बाहर उड़ गई। इस अफरा तफरी में पायलट ने बहादुरी दिखाते हुए उस प्लेन की इमरजेंसी लैंडिंग कराई और इस सिचुएशन में 65 पैसेंजर और क्रू मेंबर्स इंजर्ड हुए और इतने बड़े हादसे में सभी पैसेंजर्स और क्रू मेंबर जिंदा बच गए, केवल उस फीमेल क्रू मेंबर को छोड़ के जो प्लेन से बाहर उड़ गई थी।